हाँ, नज़्म है जिससे अपना तारुफ करवाता हूँ। सबसे पहले वो पढ़ता हूँ। नज़्म का उन्वान है मैं। कुछ कांटे बेशक है मुझ में, पर मैं खुशबू बेहिसाब हूँ, मैं गुलाब हूँ। थोड़ा कड़वा जरूर हूँ, मगर मैं नशा लाजवाब हूँ, मैं शराब हूँ। और भटकते क्यों हो अंधेरे जंगलों में जुगनुओं के पीछे पीछे, भटकते क्यों हो अंधेरे जंगलों में जुगनुओं के पीछे पीछे, जब सामने खड़ा तुम्हारे मैं आफ्ताब हूँ। और खुली आंखों से ढूंढोगे तो खाक पाओगे, खुली आंखों से ढूंढोगे तो खाक पाओगे, बंद आंखों में बसता हूँ मैं, ख्वाब हूँ। और आखिरी बंद देखिएगा कि चले जा रहे हो न जाने कहाँ शराब देखकर। शराब, आप जब रोड पर रहते हैं तो दूर से पानी का इल्यूजन दिखता है, उसे कहते हैं शराब। तो चले जा रहे हो न जाने कहाँ शराब देखकर, प्यास तो मुझी से बुझेगी, लौट आओ मैं आग हूँ। अब एक गजल है। अभी यहाँ कोई आया था, उसने अपनी माँ के लिए सुनाई थी, तो ये गजल मैंने अपनी माँ के लिए लिखी थी। अपना देखिएगा कि मेरे अंदर मैंने तुझको खुद से ज्यादा रखा है, मेरे अंदर मैंने तुझको खुद से ज्यादा रखा है, खुद में खुद को धुंधला रखा, तुझको ताजा रखा है। मेरे अंदर मैंने तुझको खुद से ज्यादा रखा है, खुद में खुद को धुंधला रखा, तुझको ताजा रखा है। और मुझसे जो भी मिलने आया उसको मुझ में तू मिलता, मुझसे जो भी मिलने आया उसको मुझ में तू मिलता, खुद पर भी इस तरह मैंने तुझको पहना रखा है। मुझसे जो भी मिलने आया उसको मुझ में तू मिलता, खुद पर भी इस तरह मैंने तुझको पहना रखा है। और आई ना मुझको देखे तो उसको भी तू ही दिखता, आई ना मुझको देखे तो उसको भी तू ही दिखता, वो भी मुझसे कहता मैंने किसका चेहरा रखा है। और अगला शेर देखिएगा जो इस गजल का हासिल है, कि बिन माँ के एक बच्चे को मैंने भटका देखा था माँ, बिन माँ के एक बच्चे को मैंने भटका देखा था माँ, तब से अपने आगे हरदम तेरा साया रखा है। बिन माँ के एक बच्चे को मैंने भटका देखा था, बिन माँ के एक बच्चे को मैंने भटका देखा था माँ, तब से अपने आगे हरदम तेरा साया रखा है। और दौलत शोहरत सारी नेमत, दौलत शोहरत सारी नेमत तेरे जेरे पा है माँ, जेरे पा मतलब कलमों के नीचे, दौलत शोहरत सारी नेमत तेरे जेरे पा है माँ, तेरे पैरों के नीचे तो एक सरमाया रखा है। और देखो कितना खुशकिस्मत हूँ मैं तन्हा होकर भी माँ, देखो कितना खुशकिस्मत हूँ मैं तन्हा होकर भी माँ, अपनी तन्हाई में भी मैंने तुझको पा रखा है। और ये शायद पहली बार कर रहा हूँ, एक नज्म है जो कि थोड़ा इमोशनल है मेरे लिए, जिसे मैं कहीं पढ़ता नहीं हूँ लेकिन आज पढ़ रहा हूँ। नज्म का उन्वान है सिस्कियां। इसका थोड़ा सा रेफरेंस बता दूं, पहले बैक स्टोरी बता दूं कि नवंबर में मेरा बर्थडे होता है, और बचपन में व्हेन माय मॉम वाज वेल और उनकी तबीयत ठीक रहती थी, तो वो हर बर्थडे पर मेरे मुझे स्वेटर सिल करके देती थी एक, तो ये उसकी बैक स्टोरी है। तो नज्म का उन्वान है सिस्कियां। नवंबर में दराज से सिसकने की आवाजें आती हैं, नवंबर में दराज से सिसकने की आवाजें आती हैं, ठंडी सिलाइयां बुलबुला रही हैं, ठंडी सिलाइयां बुलबुला रही हैं, माँ के हाथों को छूने को बिलख रही हैं। अब वक्त के धागों में उलझी हैं उनकी उंगलियां, ऊन को अब बुने कौन, जो स्वेटर बुनते बुनते माँ कहानियां सुनाती थी उनको अब कहे कौन। माँ ऊन के साथ साथ विमान में चलने वाले,
माउन के साथ साथ दिमाग में चलने वाले ख्याल भी गलती से बुन लेती थी, हम भी चुपचाप सुन लेते थे। पर टिक टिक चलती उनकी उंगलियां अब बुढ़ापे से अकड़ चुकी हैं और ये सिलाइयां समेटे बैठी हैं जाने कितनी जुराबें, कितने स्वेटर और कितने दस्ताने। कितने अक्टूबर नवंबर, कितने जनवरी, कितने फरवरी बीत गए इंतजार में और बीत गई कितनी सारी सर्दियां। इन सर्दियों को कोई संजोए तो सही, सिलाइयों में कोई उन पिरोए तो सही। बाजार के सारे गर्म देखते रह जाते थे जब मेरे स्वेटर के एक एक टांके से माँ का प्यार झांकता था, दुलारा। बाजार के सारे गर्म कपड़े देखते रह जाते थे जब मेरे स्वेटर के एक एक टांके से माँ का प्यार झांकता था, दुलार झांकता था। दोपहर की घनी धूप में या ढलती शामों में कुर्सी पर घंटों बतियाते रहते थे हम। रुआंसा होकर ये सिलाइयां कहती हैं अब कोई हमें भूले से उठाए तो, हमारे हुनर को काम में लाए तो। मगर मजबूरी के रेशों में ऐसी उलझी हैं उंगलियां कि अब जन्मदिन पर हमें तोहफे में स्वेटर नहीं मिलते। अब उनको बुने भी तो कौन, इन सिलाइयों की सिसकियां सुने भी तो कौन। नवंबर में दराज से सिसकने की आवाजें आती हैं। और एक गजल है और मतलब देखिएगा, अगर पास आओ खुश रहो, जो दूर जाओ खुश रहो। अगर पास आओ खुश रहो, जो दूर जाओ खुश रहो। पर है जिंदगी बस एक अदद, है जिंदगी बस एक अदद, सो मुस्कुराओ खुश रहो। अगर पास आओ खुश रहो, जो दूर जाओ खुश रहो। है जिंदगी बस एक अदद, सो मुस्कुराओ खुश रहो। और मेरी खुशी से जलते हो, मेरी खुशी से जलते हो, फिर दिल मिलाओ खुश रहो। मेरी खुशी से जलते हो, फिर दिल मिलाओ खुश रहो। और मैं सब्र रखता हूँ मगर, मैं सब्र रखता हूँ मगर, मत आजमाओ खुश रहो। और तुमको किसी से गम मिले, ये बहुत ज्यादा जो उदास हो जाते हैं लोग उनके लिए शेर है कि तुमको किसी से गम मिले तो गम को खाओ खुश रहो। तुमको किसी से गम मिले तो गम को खाओ खुश रहो। और इसमें एक शेर में एक लफ्ज है हम्द, हम्द का मतलब होता है प्रेयर। तो तुमको किसी से गम मिले तो गम को खाओ खुश रहो। और रो रो के घर हो थक गए, रो रो के घर हो थक गए, तो हम गाओ खुश रहो। और ये महफिलें हैं नाम की, ये महफिलें हैं नाम की, तन्हा हो जाओ खुश रहो। और एक आखिरी नज्म है वो पढ़ता हूँ, उसके बाद इजाजत चाहूंगा। नज्म का उन्वान है तमाशाई। तमाशाई बेसिकली वो लोग होते हैं जो दूर से खड़े खड़े तमाशा देखते हैं या कुछ जो हो रहा होता है उसे देखते हैं, वेटनेस करते हैं, पर कुछ करते नहीं है। दे डोंट गिव एन ओपिनियन, दे डोंट हेल्प आउट, बस वो तमाशा देखते हैं। तो नज्म का उन्वान है तमाशाई। बहुत आसान है जलते हुओं को दूर से तकना, बहुत आसान है जलते हुओं को दूर से तकना। नसीहत देना की है आग को कैसे बुझाना, और यही करते हैं अक्सर सब, यही करते हैं अक्सर सब। तमाशा गाह दुनिया को समझते हैं, तमाशा देखते हैं दूसरों के जल झुलसने का, बने बैठे तमाशाई। तमाशा देखते हैं दूसरों के जल झुलसने का, बने बैठे तमाशाई। तुम्हारे पास थे जब वो, कभी ना सोचा कि तुम जल रहे हो या बचा चाहिए तुमको। तुम्हारे पास थे जब वो, कभी ना सोचा कि तुम जल रहे हो या बचाना चाहिए तुमको। जिन्हें था फर्क बिल्कुल भी नहीं पड़ता तुम्हारे जलने मरने से, जिन्हें था फर्क बिल्कुल भी नहीं पड़ता तुम्हारे जलने मरने से, वही अब दूर हैं तो कहते फिरते हैं कि होते पास तो तुमको बचा लेते। वही अब दूर हैं तो कहते फिरते हैं कि होते पास तो तुमको बचा लेते। मगर मुमकिन नहीं है आग में जाना, मगर मुमकिन नहीं है आग में जाना। बचा लाना वहां से जलते लोगों को, बिना खुद भी जले ये जानते हैं वो।